ହ୍ୟାଲୋ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ତ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ସରି ମାଗିବାକୁ ଚାହିଁବି, ବିକଜ୍ ଟେକ୍ନିକାଲ୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଯୋଗୁଁ ଏଥର ଯେଉଁ ଫୁଲ୍ ସେଟ୍ରେ ଯେଉଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଯେଉଁ ଭିଡ଼ିଓ ମୁଁ ଛାଡ଼ିବା ପାଇଁ ପ୍ଲାନ୍ କରି ଯେଉଁଟା ରେକର୍ଡ଼ କରିଥିଲି, ଟେକ୍ନିକାଲ୍ ଏରର୍ ପାଇଁ ବୋଧେ ଅଡ଼ିଓ ଅଧା ପାର୍ଟ ରେକର୍ଡ଼ ହେଇନଥିଲା, ତାକୁ ମୁଁ ଟ୍ରିମ୍ କରି ଗୋଟେ ପାର୍ଟରେ ଛାଡ଼ି ଦେଇଥିଲି, ବାକି ପାର୍ଟକୁ ଏବେ ମୁଁ ରିମେନିଂ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍କୁ ସଲ୍ଭ କରିକି ଏବେ ଅପଲୋଡ଼୍ କରୁଛି। ଓକେ, ତ 7 ନମ୍ବର, ଆମେ 6 ନମ୍ବର ଯେ ସେଥିରେ ଯାଇଥିଲି, ଏବେ 7 ନମ୍ବରକୁ ଯିବା। କ'ଣ କହିଛି, ପି କ୍ୟୁ ଆର୍ ଏସ୍ ଇଜ୍ ଏ ସାଇକ୍ଲିକ୍ କ୍ୱାଡ୍ରିଲେଟରାଲ୍ ଇନ୍ ହିଚ୍ ପି କ୍ୟୁ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏକ୍ସିଏମ୍, କ୍ୟୁ ଆର୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 16.8। ଓକେ, ଏତାର ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ଖାଲି ଗୋଟେ କନସେପ୍ଟ ବତେଇକି ଏଥିରେ ଏପ୍ଲାଏ କରିବି ଯେ କ'ଣ ନା, ଯଦି ଏବେ ଗୋଟେ ଆର୍କ ଉପରେ ସେମ୍ ଏଙ୍ଗେଲ୍ ଏମିତି ଫର୍ମ ହେଇଛି, ପେରିମିଟର ବା ସାର୍କମ୍ଫେରେନ୍ସରେ ସବୁଯାକ ଏଙ୍ଗେଲ୍ ତାହେଲେ ସମାନ ହେବେ। ତ ଏଇ କନସେପ୍ଟକୁ ବେସ୍ କରିକି ଯଦି ମୁଁ ଗୋଟେ କ୍ୱାଡ୍ରିଲେଟରାଲ୍ ଡ୍ର କରିଦିଏ ଗୋଟେ ସାର୍କିଲ୍ ଭିତରେ, ତ ଏଇ ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ ଏଇ ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ ସିମିଲାର ହେଇଯିବେ, ସେଇଭଳିଆ ଏଇ ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ ଏଇ ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ ସିମିଲାର। କ'ଣ ପାଇଁ ଦେଖନ୍ତୁ, ଏଇ ଏଙ୍ଗେଲ୍ ସାଙ୍ଗେ ସମାନ ହେଇଯିବ, ଏଇ ଏଙ୍ଗେଲ୍ଟା ଏଇ ଏଙ୍ଗେଲ୍ ସାଙ୍ଗେ ସମାନ ହେବ, ଯେହେତୁ ଭର୍ଟିକାଲି ଅପୋଜିଟ୍ ଏଙ୍ଗେଲ୍, ଏଇ ଏଙ୍ଗେଲ୍ଟା ଏଇ ଏଙ୍ଗେଲ୍ ସାଙ୍ଗେ ସମାନ ହେଇଯିବ, କେଉଁଥିପାଇଁ ନା ଗୋଟେ ଆର୍କରେ ଅଛି। ଠିକ୍ ସେଇଭଳିଆ ଏଇଟା ଯଦି ଆଲଫା ହେଇଯିବ, ଇଏ ବି ଆଲଫା ହେଇଯିବ, ଯଦି ଇଏ ବିଟା ହେଇଯିବ, ଇଏ ବି ବିଟା ହେବ, ତ ଏଠି ବି ବିଟା ଆଲଫା ରହିଗଲା, ଇଏ ତ ଭର୍ଟିକାଲି ଅପୋଜିଟ୍ ଏଙ୍ଗେଲ୍ ସମାନ, ଏଠି ବି ବିଟା ଆଲଫା ରହିଗଲା, ତ ଏଇ ଦୁଇଟା ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ ସିମିଲାର ହେବେ, ଏଇ ଦୁଇଟା ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ ସିମିଲାର ହେବେ। ଆଉ ସବୁଠୁ ଖାସ୍ୟ ଜିନିଷ ହେଲା, ଏଇ ଦୁଇଟା ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ରେ ବି କେଉଁ ସାଇଡ଼ କମନ୍ ଥିଲେ, ଏଇ ସାଇଡ଼ କମନ୍ ଅଛନ୍ତି। ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଉପର ତଳ ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ କମ୍ପେୟାର୍ କରିବି, ଏଇ ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ ଯେତେବେଳେ କମ୍ପେୟାର୍ କରିବି, ତାହେଲେ ଏଇ ଦୁଇଟା ସାଇଡ଼ ଆସିବାଟା କମ୍ପଲସରି। ତ ଆମେ ଚାହିଁଲେ ଏଇ ଦୁଇଟାର ସାଇଡ଼ର ରେସିଓକୁ ଏଇ ଦୁଇଟାର ସାଇଡ଼ର ରେସିଓ ହିସାବରେ ଆମେ ପୁଟ୍ କରିକି ଏବେ ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବା, ବିକଜ୍ ଏଇ ଦୁଇଟା ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ ସିମିଲାର ଅଛନ୍ତି, ଏଇ ଦୁଇଟା ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ ବି ଏବେ ସିମିଲାର ହେବେ। ଓକେ, ଯେଉଁମାନେ ସାର୍କିଲ୍ ବହୁତ ଭଲସେ ବୁଝିଛନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ଏଇ ଡାଇରେକ୍ଟ ଏଇ ଫର୍ମୁଲା ୟୁଜ୍ କରିବା ଆସିଯାଇଥିବ, ତ କିଛି ବି ଏଇଲି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇନଥିବ। ତ ଗୋଟେ ସାର୍କିଲ୍ ଆମେ ଯଦି ଏବେ ଡ୍ର କରିବା, ଏଠି ଗୋଟେ ସାଇକ୍ଲିକ୍ କ୍ୱାଡ୍ରିଲେଟରାଲ୍ ମଧ୍ୟ ସେ ଦେଇଥିଲା, ଲେଟ୍ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ପି କ୍ୟୁ ଆର୍ ଏସ୍ ଦେଇଛି। ପି କ୍ୟୁ ଆର୍ ଏସ୍ ଇଜ୍ ଏ ସାଇକ୍ଲିକ୍ କ୍ୱାଡ୍ରିଲେଟରାଲ୍ ଇନ୍ ହିଚ୍ ପି କ୍ୟୁ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏକ୍ସ, ପି କ୍ୟୁ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏକ୍ସ ହେଇଗଲା, କ୍ୟୁ ଆର୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 16.8, ଇଏ ତାହେଲେ 16.8, ଆର୍ ଏସ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 14 ଆଣ୍ଡ ପି ଏସ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 25.2, ଇଏ ତାକୁ ଯୋଗୁଁ ତାହେଲେ ସମାନ ଦୁଇ ଭାଗରେ ବାଇସେକ୍ଟ କରୁଛି। ଓକେ, ତ ଏଇ ବାଇସେକ୍ଟ ଯଦି କଲା, ଏବେ କେଉଁ ଦୁଇଟା ତାହେଲେ ମୁଁ କହିଲି ନା, ଏଇ ତାର ରେସିଓ ଯେତେ ହେବ, ଦିସ୍ ଇଜ୍ 14/x ଯେତେ ହେବା କଥା, ଏପଟେ ସେମିତି କେତେ ହେଇଯିବା କଥା, 16.8 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ 25.2 ବି ସେତେ ହେବ। ଇଟ୍ ଇମ୍ପ୍ଲାଏ ଦେଟ୍ ଏକ୍ସ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କେତେ ହେଇଯିବ, 14 ଇଣ୍ଟୁ 25.2 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ 16.8, ଏଇଟା କ୍ୟାନସେଲ୍ କଲେ ଏଇଟା 12 ହେବ, ଏଇଟା 1.2, ଡେସିମାଲ୍ ଦୁଇଥିରେ ଅଛି, ତ 252 ବାଇ ଆମେ ଚାହିଁଲେ 12 ଲେଖିଦେବା, ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 21 ସେଣ୍ଟିମିଟର, ଦେଟ୍ ଇଜ୍ ସେକେଣ୍ଡ ଅପସନ୍ ଲିଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ ନମ୍ବରକୁ ଯିବା, ଦ ଭାଲ୍ୟୁ ଅଫ୍ 18 ଡିଭାଇଡ୍, ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଟା ଯେଉଁଟା କହୁଥିଲି କାଲକୁଲେସନ୍ ଆମକୁ ଯେମିତି ହେଉ ଅଭ୍ୟାସ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଆଉ ବଦମାସ ରୁଲ୍ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛେ, ଏଇଟା କେବେ ବି ଆମକୁ ଭୁଲିବାର ଦରକାର ନାହିଁ, ଯଦି ଭୁଲିବା ତାହେଲେ ଏକଚୁଲି ଆମକୁ ବଡ଼ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ରେ ଏଇଭଳିଆ ସିମ୍ପ୍ଲିଫିକେସନ୍ ପକେଇବ ଯେଉଁଟାକି ରେଲୱେ ଆଉ ଏସ୍ଏସ୍ସିରେ ବହୁତ ଟାଇମ୍ ଆସୁଛି। ବ୍ରାକେଟ୍ ଯେଉଁଠି ଦେଖିବା ସଲ୍ଭ କରିବା, ବ୍ରାକେଟ୍ ନଥିଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ତାହେଲେ ଅପ୍କୁ ଲଗେଇବା, ଅପ୍ ଏଇଟା ଗୋଟେ କନଫ୍ୟୁଜନ୍, ଅପ୍ ଆଉ ଡିଭିଜନ୍ ଏକ୍ଚୁଲି ଏଇ ଜାଗାରେ ଭୁଲ ବଶତଃ ଆମେ ଯଦି ଆଗ ଡିଭିଜନ୍ କରିଦେବା ଆନ୍ସାର୍ ତାହେଲେ ଆମର ଏଇ ରଙ୍ଗ ଆସିଯିବ, ତାହେଲେ ଆମେ ଅପ୍କୁ ଏଠି ଧ୍ୟାନରେ ରଖିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଓକେ, ଏଇଟାକୁ ମୁଁ ଏବେ ସଲ୍ଭ କରିବି, ଏଇଟା ଲିଭେଇ ଦେବା, ଏବେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଅପ୍ 2.5, ଦିସ୍ ଇଜ୍ 1/2 ହେଇଯିବ, ଏବେ 1/2 ଏଇଟା ଡିଭିଜନ୍ ଥିଲା, ଯଦି ମୁଁ ତାକୁ ଇଣ୍ଟୁ କରିବି, ସୋ ଦିସ୍ ୱିଲ୍ ବି 18 × 2 କେତେ ହେଲା, 36, ଏଇ ଟର୍ମ ଆସିଗଲା। ଏବେ ଏଇ ବ୍ରାକେଟ୍କୁ ଏବେ ସଲ୍ଭ କରିବା, ବ୍ରାକେଟ୍ରେ ମୁଁ କହିଛି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ଡିଭିଜନ୍କୁ ତାପରେ ଇଣ୍ଟୁକୁ ଡିଭାଇଡ଼୍ ଦେବା, ସୋ ଇଏ କିନ୍ତୁ 2/3 ଅଛି, ଏଇଟା ଇଣ୍ଟୁ ହେଲେ କେତେ ହେଇଯିବ, 4/3, ତାପରେ ଇଣ୍ଟୁ 5/8 ହେବ, ସୋ ଦିସ୍ ୱିଲ୍ ବି ଗଲୁ 4 2 2 2 କ୍ୟାନସେଲ୍ ହେଲେ ଦିସ୍ ୱିଲ୍ ବି 5/9 ହେଇଗଲା। ଏଇ ବ୍ରାକେଟ୍କୁ ସଲ୍ଭ କଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ କାହାକୁ ଅପ୍କୁ ତାପରେ କି ଡିଭିଜନ୍କୁ, ଅପ୍ ମାନେ ଏଇଟା ଇଣ୍ଟୁ 3 3 9 ଆଉ 16 ଏଇଟା ହେବ 9/16, ସୋ 2/3 ଇଣ୍ଟୁ ଯଦି କର 9/16 କେତେ ହେବ, 16/9, ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 32/27 ଏବେ ହେଇଗଲା। ଏବେ ତିନିଟାକ ବ୍ରାକେଟ୍କୁ ଲେଖିବା, ଫାର୍ଷ୍ଟ ବ୍ରାକେଟ୍ରେ 36 ଥିଲା, ସେକେଣ୍ଡ ବ୍ରାକେଟ୍ରେ 5/9, ଏଇଟା ଡିଭିଜନ୍ ଥିଲା, ତ ଇଣ୍ଟୁ କରିକି ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ଓଲ୍ଟେଇ ଦେବା 27 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ 32। ଓକେ, 9ରେ କ୍ୟାନସେଲ 3 ହେଇଯିବ, ଏଇଟା ଏଇଟା ଡିଭାଇଡ୍ କଲେ 4 9, ଇଏ ତାହେଲେ କେତେ ହେଇଯିବ, 4 ଅଷ୍ଟା 5 3 15 9, 135/8 ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 16 ଅଷ୍ଟା 128/7, ସୋ 16 ଫୁଲ୍ 17/8 ବୋଲି ବି ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ଓକେ, ବହୁତ ସିମ୍ପୁଲ୍ ଥିଲା, ଖାଲି ଆମକୁ କାଲକୁଲେସନ୍ ଉପରେ ଟିକେ ଧ୍ୟାନ ଦେବାର ଥିଲା। ଏଇଟା ଏ ଆଣ୍ଡ ବି ଷ୍ଟାର୍ଟସ୍ ମୁଭିଂ ଟୁୱାର୍ଡସ୍ ଇଜ୍ ଅଦର୍ ଫ୍ରମ୍ ପ୍ଲେସ୍ ଏକ୍ସ ୱାଇ ରେସ୍ପେକ୍ଟିଭ୍ଲି ଆଟ୍ ଦ ସେମ୍ ଟାଇମ୍, ଦୁହେଁ ଦୁଇଟା ଜାଗାରୁ ସମାନ ଟାଇମ୍ରେ ଅପୋଜିଟ୍ ଡିରେକ୍ସନ୍ରେ ବାହାରିଛନ୍ତି, ଏର ସ୍ପିଡ଼୍ଟା ବି ଅପେକ୍ଷା 120% 20% ଅଧିକ, ଦୁଇ ଜଣଯାକ ମିଟ୍ କଲାପରେ ଏ ଆଉ ବି 2.5 ଆୱାର୍ ଏକ୍ସ ଆୱାର୍ ନେଇଛନ୍ତି ପହଞ୍ଚିବା ପାଇଁ ଡେଷ୍ଟିନେସନ୍ରେ, ତାହେଲେ ଏକ୍ସର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ କେତେ। ତ ଗୋଟେ ଥିଅରମ୍ ଏଇଟା ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ, ଏ ଏପଟୁ ବାହାରିଲା ମନେକର ଆଉ ବି ଏବେ ଏପଟୁ ବାହାରୁଛି,
ए रो स्पीड केते थिला एस ए, बी रो स्पीड केते थिला एस बी। एही पॉइंट रे मीट करी सारिला पोरे ए एठी को पहुंचिया मई मन को टी ए टाइम नै छी, बी एठी को पहुंचिबो टी बी टाइम नै छी। तो एटा समस्ते जानी जो एस ए बाय एस बी विल बी इक्वल टू रूट ओवर ऑफ टाइम ऑफ बी बाय टाइम ऑफ ए। एता को एबे जदि हम ए केस रे अप्लाई करि देबा आंसर हमर बाहरि जेबो स्पीड ऑफ ए इज 20% मोर देन दैट ऑफ बी। 20% माने 1/5 मोर माने 6/5। टाइम ऑफ बी मते मागी जी जोटा एक्स, बाकी टाइम ऑफ ए दे जी 2.5। 2.5 माने केते हो 5/2। एतारे में हमें रूट ओवर लगे देवा, यदि स्क्वायर कर देबी दिस इज 36/25 एटा 2x हो गेलो, 4x स्क्वायर हो जेबो एटा 5 रे केते हो 25, सॉरी सॉरी 4x² / 5 सॉरी खाली रूट ओवरटा हटि जेबो, सॉरी आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, रूट ऑफ़ हटि जेबो स्क्वायर हेले सो दिस विल बी केते जेबो ना 2x/5 हो जेबो। 2x/5 हेले 5 को एटा 5 रे काटि दियंतु, 2 को 18 काटि देले 18/5, 3 फुल 1/5 आवर, 5 3 15, 3 3 फुल 3/5 आवर, सो फोर्थ ऑप्शन विल बी द राइट आंसर। ओके ए थ्योरम टा के हम जानिबा निहाती भाबे जरूरी। ए भलिया क्वेश्चन पे हमको सेट एक्चुअली लेंथी लागे, एठी हम गुटे ट्रिक लगेबार छै, आमे सबुबले जेते बड़ो अलजेब्रा क्वेश्चन पढ़ी था आमे सबुबले तीनटा भेरिएबल रु दुईटा भेरिएबल के यूज करिया में चेष्टा करिबा। दुईटा भेरिएबल यूज करिया पे आमे गोटे वैल्यू पुटिंग करिया को पड़िबो, बाकी वैल्यू एठी पुट करिबा कहार ना गोटे को आमे सबुबले जीरो कर देबा, जदि चाहे ए को बी को सी को ताले एबे हमको दुईटा वैल्यू मिलि जेबो। बाकी एठी एक्चुअली प्रॉब्लम कोनो ए को जदि मु जीरो कर दे तो सबु जाको ऑप्शन एक्चुअली जीरो जीरो हो जेबो, तो कोटा आंसर हो जेबो जे आमे ताले जानि परिबानी। तो आमको एबे ताले कोन करिवार छै ना बी को नहले सी को मु जीरो करबे, मु एबे सुविधा पे कोन करू छी सी को एबे जीरो पुट कर दिजे। आमको रिड्यूस करिवार छै, आपण माने चाहले फार्मूला पके परिबे ए प्लस बी प्लस सी रो होल क्यूब रो फार्मूला आजे पुट करिवा, आ कोन पई जेने लेंदी लागबे सेठी बहुत भल से फील करबे। तो सी इक्वल टू जदी मु एबे जीरो पुट करली तो इक्वेशन केते ये ताले कैंसिल हला जीरो हो गला, ये बी एबे ताले एबे जीरो हो जइबो, तो केते रहि जइबो ना ए प्लस बी रो होल क्यूब प्लस ए माइनस बी रो होल क्यूब एति खाली रही जीवो माइनस 8aq। ए प्लस बी रो होल क्यूब जानी जो ए क्यू प्लस बी क्यू प्लस 3a² b प्लस 3ab² ए क्यू माइनस बी, ए माइनस बी रो होल क्यूब रो फॉर्मूला भी जानी जो ए क्यू माइनस बी क्यू माइनस 3a² b प्लस 3ab² लास्ट गोटे 8aq टे अच्छे प्लस 3a² b माइनस 3a² b कैनसल प्लस बी क्यू माइनस बी क्यू कैनसल। देखंतु एबे ए क्यू प्लस ए क्यू ये केते सी होबे सॉरी 2aq लास्ट गुडे माइनस 8aq अछि, सो दिस इज इक्वल टू माइनस 6aq 3ab² 3ab² प्लस केते अछि एबे ना 6ab² तो जदि ए दुटा रु मु गुडे माइनस 6 एटे कॉमन नै जे कि खाली 6 एटे कॉमन नै जेबा, सॉरी खाली 6 ए गुडे कॉमन नै जे एटा दरकार नै, यदि 6 एटे जदि मु कॉमन नै जे एठी केते रहि जेबो देखंतु 6 एटे कॉमन नै गेले एठी रहि जेबो केते 6 8 कॉमन नेले एठी रही जीवो एबे माइनस स्क्वायर आउ एठी रही जीवो केते प्लस एबे बी स्क्वायर, सो दिस इज इक्वल टू 6a इनटू बी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर दिस इज बी प्लस ए इनटू बी माइनस ए। मते एटा एबे जेली दरकार मु कम है 6a करिक भांगी जे ए हिसाब रे ऑप्शन को देखि तो देखिबा को ऑप्शन रे सी रो वैल्यू यदि 0 पुट करिबा ताले बी प्लस ए इनटू बी माइनस ए हमकु देबो, हमको सही जिनसा दरकार। तो देखिए बी प्लस ए इंटू बी माइनस ए चलन फास्ट फास्ट ऑप्शन को चेक करवा, फास्ट ऑप्शन में सी को जीरो पुट कर लिए ताले कैंसिल हैला, कैंसिल हेले ठीक कौन से लाइल ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी, बाकी मुझे दरकार के दे बी प्लस ए इंटू बी माइनस ए, तो ठीक तार ओपोजिटा जो थे तो आंसर सेटा हम एतक भी हमको जना पड़ू जेहतु सिक्स ए जेहतु मतलब देते गोटे को ऑप्शन नहीं सो सेकेंड ऑप्शन आंसर हो तथा आम पुट करके देखा सेकेंड ऑप्शन चलते सी इक्वल टू जीरो पुट कली सी इक्वाल टू जीरो जगह भी जीरो पुट कली एवं क्वेश्चन उठू जी ए माइनस बी आसी ये माइनस ए माइनस बी आसी बाकी मतलब बी माइनस ए दरकार था तो यहाँ देखो सही ऑप्शन एका सो 6a इंटू ये जो माइनस ए माइनस बी माइनसटा बाहर कर माइनसटा बाहर कर माइनसटा आसिक एटी इंटू हम ये माइनसटा इंटू हेल्ले ब्राकेट सैन बदली जब बी माइनस ए हो माइनसटे पलि आस प्लस बी जोटा कि बी प्लस ए सागे सामान सो सेकेंड ऑप्शन लिख दो राइट आंसर। ओके एग्जाम रे हमको बाध्य है कि ये भाया अप्रोच लगे पड़ो ट्रेडिशनली गले डायरेक्ट फॉर्मूला कि किसी लाभ नहीं ना यहाँ है तमें यहाँ भी गोटे प्रॉपर वे आम कौन वैल्यू भी 1 2 3 पुट करनी आमको सब ऑप्शन में पकड़ा भिड़ हो आम खाली कौन कले तीनटा वेरिएबल को दुटा वैल्यू को रिड्यूस कर दे दुटा वेरिएबल को जोटा कि आमको इजी गला क्वेश्चन सॉल्व करिवार। ओके नेक्स्ट नंबर को जीवा। ओके यहाँ गोटे भल क्वेश्चन
एटी क्वेश्चन कौन कही सेक् थीटा माइनस टेन थीटा बाय सेक् थीटा प्लस टेन थीटा इक्वाल टू थ्री बाय फाइव आम कंपाउंड डिविडेंड समस्ते जाणीजे कौन ए बाय बी इक्वाल टू सी बाय डी हुए देन ए प्लस बी बाय ए माइनस बी इक्वाल टू सी प्लस डी बाय सी माइनस डी एटा गोटे नहले कौ जगार जदि देजी एक्स प्लस वाई बाय एक्स माइनस वाई इक्वाल टू ए बाय बी देजी इम्प्लाय दैट एक्स बाय वाई इक्वाल टू के आम जाणीजे ए प्लस बी बाय ए माइनस बी उपरा कि आम गोटे प्लस रखिबार अच्छे तो सुविधापी एटी आम प्लस को फास्ट रखी ना उपरे मुझे लिखी के सेक् थीटा प्लस टेन थीटा डिवाइडेड बाय तले लिखी के सेक् थीटा माइनस टेन थीटा इक्वाल टू ओल्टे की फाइव बाय थ्री तो यदि यही हिसाब से पुट जब मुझे तो कैसे हो सेक् थीटा बाय टेन थीटा इक्वाल टू फाइव बाय थ्री पाँच तीन आठ हे पाँच तीन गले के दुई दैट इज इक्वाल टू फोर एवं कौन करा पुणी इट इम्प्लाय दैट सेक् थीटा रखीदे टेन थीटा समस्ते जाणीजे आम सैन थीटा बाय कॉस थीटा ओल्टे देले के कॉस थीटा बाय सैन थीटा इक्वाल टू फोर सेक् थीटा कॉस थीटा कटिज वन बाय सैन थीटा मैंने केतेटा सॉरी दिस इज कोसेक थीटा इक्वाल टू फोर हो जाए ओके एबे हमें कौन कर आ गए स्लाइड एक्चुअली नहीं जाए स्पेस ना डुप्लिकेट ओके आम के पाइजे कोसेक थीटा इक्वाल टू फोर पाइजे ये पूरा क्लियर जना पड़ी कोसेक थीटा इक्वाल टू फोर तेल डायग्राम को डायरेक्ट ड्र करवा कोसेक थीटा इक्वाल टू फोर कोसेक थीटा मैंने एच बाय पी ये फोर हेल्ले वन हम दिस पाइथागोरस थ्योरम अनुसार रूट ओवर फिफ्टीन एट कन्फर्म हेल्ले एठी भी सेमती आम कंपाउंड डिविडेंड लगे चेस्टा कर कोसेक थीटा प्लस कट थीटा मागेजे तो मोर टार्गेट एक्चुअली कौन हम कोसेक थीटा बाय कट थीटा कमी बाहर करी कोसेक थीटा बाय कट थीटा इक्वाल टू कोसेक थीटा इक्वाल टू के फोर बाय वन जना पड़े कट थीटा इक्वाल टू के ना रूट फिफ्टीन डिवाइडेड बाय के वन दिस इज इक्वाल टू फोर बाय रूट फिफ्टीन एवं रहीगला तो कंपाउंड डिविडेंड लगे कोसेक थीटा प्लस कट थीटा बाय कोसेक थीटा माइनस कट थीटा दैट इज न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर फोर प्लस ये स्पेस हेनी मुझे लिखी दे फोर प्लस रुट फिफ्टीन डिवाइडेड बाय फोर माइनस रुट फिफ्टीन आम कौन करूँ रेसनालाइज करने उपरे गोटे फोर प्लस रुट फिफ्टीन तले गोटे फोर प्लस रुट फिफ्टीन इंटू करदे तले ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर चार स्क्वायर षोह रुट फिफ्टीन स्क्वायर पंद्रह सो डिनोमिनेटर तो वन ही हम उपरे के फोर प्लस रुट फिफ्टीन होल स्क्वायर केते भाई होल स्क्वायर ए प्लस बी होल स्क्वायर ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी चार स्क्वायर षोह रुट फिफ्टीन स्क्वायर फिफ्टीन थर्टी वन प्लस टू ए बी टू इंटू फोर इंटू रुट फिफ्टीन दिस इज एट रुट फिफ्टीन सो फास्ट ऑप्शन इज द राइट आंसर ओके जो मैंने प्रैक्टिस करेंगे जो मैं ये विषय आइडिया थी कौटा कंपाउंड डिविडेंड मुझे सब एक्चुअली कहूँ आम बाछी बाछी दुटा चैप्टर क्लियर हो जाए मैथ होनी कहे कौटू हे आमको सब चैप्टर दरकार पुणी तार सब भेराइट भी जानवाक अच्छे कौ एप्रोच सल्व करवा कथा से जानवर अच्छे ना आम एटा मैक्सिमम पिला कथा हो सीधा हमें क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दूसरे फाइव सेक् थीटा माइनस फाइव टेन थीटा इक्वल टू थ्री सेक् थीटा केबे बाहर एमती ओके नेक्स्ट नंबर को जीवा इफ टू सैन थीटा प्लस फिफ्टीन कॉस स्क्वायर थीटा गलो एटा भी मुझे सब क्लास में भी कहे जो मैंने ऑनलाइन में पढ़ुं जे आम सैन थीटा कहे हाथ मारानी हाथ लगे कौन तेल कॉस स्क्वायर को सैन स्क्वायर कन्वर्ट करवा दिस विल बी टू सैन थीटा फिफ्टीन इंटू ये वन माइनस कॉस वन माइनस सैन स्क्वायर लगेदेवी लगे के फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन सैन स्क्वायर थीटा इक्वाल टू सेवेन सीधा गोटे ही अप्रोच सैन थीटा को आम एक्स नहीं जावा सैन थीटा को एक्स नहींगले ये के देखो फिफ्टीन सैन स्क्वायर थीटा एपट को जीव केते जीवे फिफ्टीन एक्स स्क्वायर टू सैन थीटा एपट गले के माइनस टू सैन थीटा माइनस टू एक्स पंद्रह एपट गले के माइनस पंद्रह मैंने माइनस आठ सात माइनस इक्वाल टू जीरो हो कौ दुटा संख्या इंटू गले शहे कोड़े मिसाइल माइनस दुई हे ना यहाँ हो जाए बार आउ दस सो माइनस बार प्लस दस चेंज द सैन डिवाइड द कोफिशिएंट बार बाय पंद्रह हे माइनस दस बाय पंद्रह क्वेश्चन कहवा हिसाब से कौन थीटाटा जीरो रू नबे डिग्री देट फास्ट क्वाड्रेंट कौन भी वैल्यू नेगेटिव हेनी तो पॉजिटिव ही हे बार बाय पंद्रह मैंने ये केते गला ना फोर बाय फाइव तो सैन थीटार वैल्यू एवं मोदे फोर बाय फाइव गोटे रेसीो पाइले आम तेल डायग्राम काटा ये फोर बाय फाइव हेल्ली ये तीन हे बिकज सैन थीटार वैल्यू पी बाय एच पी चार एच के पाँच होगा एवं टेन थीटार वैल्यू के देखो फोर बाय थ्री कॉस थीटार वैल्यू के थ्री बाय फाइव सेक् थीटार वैल्यू के फाइव बाय थ्री मिसेवा पाँच चार ये नौ बाय तीन तीन हे तीन बाय पाँचटा रही सो थ्री फुल थ्री बाय फाइव विल द राइट आंसर ओके नेक्स्ट नंबर को जीवा एक्स इज द मेन प्रोपोर्शनल बिटवीन 12.8 एंड 64.8 व्हेयर इज वाई इज द थर्ड प्रोपोर्शनल टू एथ की मुझे गोटे कथा खाली कही रखी
ए बाय बी इक्वल टू जदि बी बाय सी हे बी इज नोन एज द मीन प्रोपोर्शनल सी इज नोन एज द थर्ड प्रोपोर्शनल तो ये पुट करवा एक्स इज द मीन प्रोपोर्शनल बिटवीन ये दैट मीन्स 12.8 बाय एक्स इक्वाल टू एक्स बाय 64.8 इम्प्लाय दैट एक्स इक्वाल टू रुट ओवर अफ 12.8 इंटू 64.8 हिसाब कले ये 64 इंटू 0.2 भांगी दवा दिस विल बी इक्वाल टू 324 इंटू 0.2 रुट ओवर 64 रुट ओवर 8 324 रुट ओवर 18 दुईटा 0.2 रु गोटे 0.2 आसी जीवो सो एटा कहार वैल्यू है तहले 18144 दुने 288 डेसिमल गोटे अछि सो दिस विल बी 28.8 दिस इज वैल्यू ऑफ द एक्स वाई वैल्यू सेम दे बाहर करबा सेकंड थ्रू सेकंड केस रु वाई वैल्यू केमिति पाइ जेबा ना 38.4 डिवाइडेड बाय 57.6 इक्वल टू 57.6 डिवाइडेड वाई बिकॉज वाई टा थर्ड प्रोपोर्शनल कहितला एबे दिया रेगु आमे सॉल्व करिया देखन दे कैंसिल हो जेबो केमिति कैंसिल माने 4 4 आगो कैंसिल कर देबा 4 9 36 29.6 एताकु 4 कैंसिल कलेटा 14 4 56 14.4 एटा काटि देले थरे 6 6 34 एटा 6 कटि जेबो सो वाई इक्वल टू केते गेला 6 इनटू 14.4 इनटू कले भी हबो नहले आमे रखि देले कि जे असुविधा नै 14 6 एटा 84 हबो एटा 2 86. एक्चुअली 4 हे जेबो एबे एक्स पाइगली वाई पाइली क्वेश्चन मते कोन कहि देला ना 2x / वाई मागि जे 2x / वाई 2 इंटू एक्स रैल्यू के 28.8 वाई रैल्यू मत के 86.4 दुई रहा काटिगले हे दुई चौ 43.2 हो कैनस ऊपर आल डेसिमल गोटे अच्छे तो न काटिले जहाँ डेसिमल गोटे गोटे अच्छे मैंने 10 10 इंटू करवा जहाँ नक डायरेक्ट आम कैनसल करदे ये 144 दुई गुणे ये 144 3 सो एनसर विल भी कैसे 2:3 ओके नेक्स्ट नंबर को जो है बहुत इजी थी बेसिक कन्सेप्ट ऑफ द रेशियो ए ट्रैक इज इन द शेप ऑफ ए रिंग हुज इनर एंड द आउटर सर्कमफेरेंस आर 440 मीटर एंड 506 मीटर रेस्पेक्टली व्हाट इज द कॉस्ट ऑफ लेवलिंग द ट्रैक एट 6 मीटर रुपीज 6 पर मीटर स्क्वायर देखो क्वेश्चन कह सर दुटा सर्कुलर ट्रैक अच्छे मनकर बड़ सर्किल पूरा रेडियस आर हे ये आर हे मत 2 पाई आर दे एठी भी 2 पाई आर दे मत एरिया बाहर करार एरिया फॉर्मूला कौन पाई आर स्क्वायर माइनस पाई आर स्क्वायर पिला कौन करेंगे ये ना फास्ट 2 पाई आर रु कैपिटल आर बाहर कर पुणी 2 पाई आर पुणी स्मॉल आर बाहर कर तापर कि पाई आर स्क्वायर बाहर करी माइनस पाई आर स्क्वायर करा तो यह बहुत लंबा हम मत ये 2 पाई आर दे एप्लाय करूँ मत जिते बड़े भी 2 पाई आर दे मत ये पाई आर स्क्वायर बाहर करने गोटे ही हेल्प नेबी केमी मत पाई आर स्क्वायर दरकार तो यह मुझे स्क्वायर कर दिए स्क्वायर करदे के 4 पाई स्क्वायर आर स्क्वायर यहाँ को मुझे 4 पाई रे डिवाइड करदेवि तो कौन असुविधा हे तो ये के बाहरी पाई आर स्क्वायर बाहरी तो क्या को स्क्वायर कले आम सर्कमफेरेंस सी को स्क्वायर कले तो जिते बड़े भी मत एरिया दरकार सर्कमफेरेंस दे आज सब यही फर्मूला लगेबी जो कौन एरिया इक्वल टू सी स्क्वायर बाय 4 पाई एठी भी मुझे ही लगेबी तो बड़ सर्किल एरिया के सी वन स्क्वायर सीटा के बड़ अच्छे 506 स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4 पाए माइनस छोट सर्किल एरिया के सी स्क्वायर 440 स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4 पाए यहाँ कहार एरिया बाहरी गला से जो रिंग जो पात्र जो मझी एरिया बाहरी गला बड़ सर्किल एरिया माइनस छोट सर्किल इन टू जदि मुझे 6 करदेली मोर एनसर तेल डायरेक्ट हो अभ्यास टी करा पड़ो ओके एबे देखंतु दीटा तले तो 4 पाए अच्छे एबे गोटे प्रोब्लेम कथा कौन ए पायर वैल्यू ये 22/7 दिस 88/7 88/7 को उल्टे देले केते हिजो 7/88 हिजो ए 6 टा पूरा ने आसीले भितरे एबे के रहला 506 रो स्क्वायर माइनस 440 रो स्क्वायर एबे एते बडो स्क्वायर केमती करिवा आमो हाथरे टूल अछि कोन ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इक्वल टू ए प्लस बी इनटू ए माइनस बी ए दीटा एबे मिसेबा थरे आउ दीटा रो डिफरेंस थरे बाहर करिया मिसेले जणा पड़ि जे 946 हिजो 946 इनटू दीटा रो डिफरेंस 440 एटा 60 जदी सिल बी गेलो 66 एगार रे कैनसल कर दियो 6 एगार रे काटले केते बडा 8 हबो एबे 8 रे काटिबा एबे दुई थरे काटन जोटा 3 हबो दुई थरे काटले 4 आउ दुई थरे काटले ये 3 हबो ये दुई रे काटले थरे 2 हबो दुई रे काटले 2 4 8 200 472 सो फाइनल आंसर केते हे गा देखंतु 7 * 3 * 3 * 472 मते एठी आउ सॉल्व करिवा नै कोन करिवा एबे ना आमे यूनिट डिजिट देखि आमे आंसर एबे लगेबा कौन पर मुझे एमती कहूँ देखो
एते बड़ कैलकुलेशन आम एवं कले आम कहल बहुत लंबा हो गोटे भूल गला बोधे ठीक है दुई रे काटिले दुई चौ आठ दुई सरी दुई तीन छ सो दिस इज इक्वल टू थ्री तो यूनिट डिजिट देखा कमी तीन तीन नौ तीन सतई सात आस इंटू सात उनचास जो ऑप्शन न थी दैट विल बी आवर राइट आंसर सो नाइन जदि दुईटा ऑप्शन नाइन था तेल आमको बाध्य कैलकुलेशन करा पड़ी था बाकी तो गोटे ही ऑप्शन नाइन अच्छे सो वन विल द राइट आंसर एटि गोटे ही पॉइंट एक्चुअली इंपोर्टेंट ये जिनसा को आमको एप्लाय करार अच्छे ना कि आम आर बाहर करके पायर स्क्वायर लगे ओके नेक्स्ट नंबर को जीवा जोटा कहते डीआई आम कहे कैलकुलेशन सब बहुत इंपोर्टेंट ए बी सी पुणी देजी से सामान एंड एटा भी से सामान जिनस देखिए देखो एवं 2015 2017 लिखाटा अलग जिनस आउ 2014 एंड 2017 लिखाटा अलग जिनस टोटल नंबर ऑफ इंजीनियर्स रिक्रूटेड बाय कंपनी बी इन 2014 एंड 2017 बी रो 2014 आउ 2017 टी 90 अच्छी कितने 106 अच्छी सो दिस मिसीज 196 व्हाट परसेंट ऑफ द टोटल नंबर ऑफ इंजीनियर रिक्रूटेड बाय सी ड्यूरिंग 2015 टू 2019 2015 टू 2019 मैंने पूरा इतनी मिसेवा मिसे दिंतु एटा के पाँच आठ तेर सतर तीन कोड़े दुई एक तीन न बार न एक न तीस तीन पाँच सहीगला इंटू हंड्रेड जीरो जीरो कैनसर पाँच तीन पंदर चार पाँच गुना पैंचाश एक 39.2% इज द राइट आंसर ओके नेक्स्ट नंबर को जीवा ए कैन कंप्लीट सर्टेन पीस ऑफ वर्क इन 40 डेज बी इन 20 बी इज 25% मोर एफिशिएंट देन सी इज 28% मोर एफिशिएंट देन बी दे वर्क टुगेदर फॉर 5 डेज रिमेनिंग वर्क विल कंप्लीटेड बाय बी देखो एटा को बोली कैलकुलेटिव लगे बाकी मुझे आपको बतेबी कैलकुलेटिव न करने आम कौन करवा स्टेप हटे बस मैंने गोटे भिजन रखे गोटे अभ्यास कर सब फास्ट नंबर स्टेप लिखला बेलू आमको चार नंबर स्टेपटा इमाजिन हो माइंड में गोटे इमेज क्रिएट होपर कि आम चार नंबर स्टेपटा डायरेक्ट लिखा आउ आम हाईस्कल पढ़ून मेट्रिक भाई एम डिटेल लिखुले पेज फिलअप करने तो से अभ्यास को छाड़क पड़ो तो बीच 25% मोर एफिसीयंट देन सरी बीच 25% मोर एफिसीयंट देन ए से कही तो मुझे लिखिपारि तीन जन ना नहीं गोटे बी नी गोटे ए नी आ गए सी बीटा 25% मोर एफिसीयंट देन ए एंड सी इज 28% मोर एफिसीयंट देन बी सीटा बी अपेक्षा बी को मन कर 100 नी तो कैसे नेबी 128 बाकी बीटा यार भी 25% मोर एफिशिएंट ए दुटार रेसीो 4:5 होगा कथ तो पाँच जगार 180 मान चार जगार के 80 एवं कैनसल करदे चलो चार ये 25 हम ये 20 हे ये के 32 सो तीन जन एफिशिएंसी रो रेसीो के 25:20:32 दैट मीन बी डेली 25टा काम कले ए डेली 20टा काम कले सी डेली 32टा काम कर एबे देखिबा ए बाकी केते दिने काम सरुजी 40 दिने काम सरुजी तो काम केतेटा थिला जदि पचारे जीव ए रो काम सरी ए डेली 20टा लेखन करिवो 40 दिने सारुथला माने 800टा काम गला दे वर्क टुगेदर फॉर 5 डे 5 दिन काम करिवे माइनस ए सब जाक मिसे देबा एबे 25 + 20टा 45 हे जीव 45 + 30 75 2 डेली 77टा लेखन करिवे 77टा लेखन काम करिक 5 दिन करि देथिले ताले आ बाकी एते काम थिला बुझौ जाउ थरे ए डेली 20टा काम कर 40 दिन काम सारुला 20टा लेखे करके 40 दिन मान दैट मीन 800टा काम तालोले तीन जन जाक मिसले डेली 77 5 दिन कले तो एति काम सरीगला बाकी काम को बी कर इन द रिमेनिंग वर्क कंप्लीटेड बाय बी अलोन बी डेली केते लेखे काम कर 25टा लेखे ओके सुविधा आम गोटे पाँच कैनसल करदे पाँच ये पाँच कटिज पाँच टेले के 20 * 160 माइनस के 77 सो दिस इज इक्वल टू 23 एंड 60 दिस इज 83 डिवाइडेड बाय 5 16 पंचा 80 तीन बोली जो 3 बाय 5 डे सो 16 फुल 3 बाय 5 डे फास्ट ऑप्शन इज द राइट आंसर ओके आशा करे बुझी पारि थिबे नेक्स्ट नंबर को डायरेक्ट स्किप करिवा द गिवन टेबल रिप्रेजेंट द नंबर ऑफ इंजीनियर्स रिक्रूटेड बाय 4 कंपनीज ए बी सी डी ओवर द ओके सेम डाटा टाइप नंबर ऑफ योर इन विच द नंबर ऑफ इंजीनियर्स रिक्रूटेड बाय डी इज लेस देन द नंबर ऑफ इंजीनियर्स रिक्रूटेड बाय बी इन द गिवन 6 ईयर मत बी रे एवरेजा मुझे बाहर करदे आपने टोटाल करके भी एवरेज बाहर करेंगे मुझे अलग मेथड बाहर करें जोटा एवरेज पढ़े मुझे बतेबी जोटा कि डेविएशन मेथड है मुझे एप्लाय करी एवरेज बाहर करके मुझे 100 एज्यूम करदे बी फास्ट वैल्यू 90 अच्छी दैट मीन 10 कमेटा बतेबी एवरेज पढ़े लगू दिस इज प्लस 18 एनादर वन इज माइनस 2 नेक्स्ट वन इज प्लस 6 नेक्स्ट वन इज प्लस 12 नेक्स्ट वन इज प्लस 18 होल डिवाइडेड बाय 6टा दे सो दिस इज 100 प्लस 12 आठ 20 10 30 6 36 10 46 8 54 रु 2 गला 52 माइनस 10 42 बाय 6 हो 42 बाय 6 सो दिस इज 7 दिस इज 107 तो 107 रु केतेला कंपनी अधिक अछंदी गोटे देखंतु 118 अछि अधिक
ଆଉ ଗୋଟେ 106 ଅଛି, ସରି 106 ହେବନି, 107 ରୁ ଅଧିକ, ଗୋଟେ 112, 118, ତ ଟୋଟାଲ କେତେଟା କମ୍ପାନୀ ହେଲା, ତିନିଟା। ସୋ 3 ୱିଲ୍ ଇଜ୍ ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ ନମ୍ବର ଯିବା। ଏଭରେଜ୍ ଏଟା ଆପଣ ବାହାର କରିବେ, ସମ୍ କରିକି ବାହାର କରିପାରିବେ। ମୁଁ ଏଭରେଜ୍ ପଢ଼ିଲା ପରେ ଏଇ ମେଥଡ଼ଟା ବତେଇ ଦେବି, ଯେଉଁଟା ଡିଏରେ ବହୁତ ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ହୁଏ। ଦ ରେସିଓ ଅଫ୍ ଦ ଟୋଟାଲ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଇଞ୍ଜିନିୟର୍ ରିକ୍ରୁଟେଡ୍ ବାଇ କମ୍ପାନୀ ଏ ଆଣ୍ଡ ବି ଇନ୍ 2015 ଆଣ୍ଡ 2018। ଏ ଆଉ ବିର 2015 ଆଉ 2018, ଏ ଆଉ ବିର 2015, ଏର 2015 କେତେ 132, ବିର କେତେ 118, 100 200, ଏଇଟା 32 ଆର 40 50, 250 ପ୍ଲସ୍। 2018 ଯଦି ହିସାବ କରିବା କେତେ ହେବ, ଏଇଟା 48 12 60, ଏଇଟା 200। ସୋ 260 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଏ କହିଛି ସି ଆଉ ଡିର, ସି ଆଉ ଡିର 2014 2000, ସି ଆଉ ଡିର 2014 ଏଇଟା 190 ପ୍ଲସ୍ 2018 କେତେ ହେବ 100 100, ଏଇଟା 230 230, 0000 କ୍ୟାନସେଲ୍ ହେବ। 26 25 ଏଇଟା 51 ହେବ। 23 42 10, 23 32 କେତେ 42, ଏଇଟା କ୍ୟାନସେଲ୍ ହେଲା, ଏଇଟା 3 3 କଟିଗଲା, 17 3 ଆଣ୍ଡ 14 30। ସୋ 17:14 ଇଜ୍ ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ ନମ୍ବରକୁ ଯିବା। ଏ ବି ସି ଚେନ୍ ଇକ୍ୟୁଲେଟ୍ରାଲ ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ ଆଣ୍ଡ ଏ ଡି ପରପେଣ୍ଡିକୁଲାର ଟୁ ବି ସି, ଡି ଲାଇଜ୍ ଅନ୍ ବି ସି, ଏ ଡି ଫୋର୍ ରୁଟ୍, ଏଇଟା ଆମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛେ। ଏ ବି ସି ଇକ୍ୟୁଲେଟ୍ରାଲ ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ରେ ଏ ଡି ପରପେଣ୍ଡିକୁଲାର ଟୁ ବି ସି ମାନେ ଇଏ ହାଇଟ୍ ହେଇଗଲା, ଏ ହାଇଟ୍ର ଲେନ୍ଥ କେତେ, 4√3। ପେରିମିଟର ଜାଣିଛେ ଆମେ, ହାଇଟ୍ ଜାଣିଛେ, √3/2, ପେରିମିଟର କେତେ 3a। ସୋ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କେତେ ହେବ 4√3। ଏଠି ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଜିନିଷ ମୁଁ ଏବେ କହି ରଖିବି, ଆଇ ମିନ୍ ସବୁବେଳେ ଗୋଟେ ଅଭ୍ୟାସ ରଖିଦେଲିଣି, √3/2 ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 4√3। ତ ଏକୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ବାହାର କରୁଛି 8, ତାପରେ କି ପେରିମିଟର 24 ଲେଖୁଛେ। ତ ଯେଉଁଠି ଡାଟା ହେଇଗଲି ବଡ଼ ଦେଇଦେବ, ଆମକୁ କହିଲେ କାଲକୁଲେସନ୍ଟା କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ହେଇଯାଉଛି। ତ ମୁଁ ସବୁବେଳେ ଚେଷ୍ଟା କରିବି √3/2ରୁ ମୁଁ 3a କେମିତି ଆସିଯିବି। ଆଚ୍ଛା, ତାହେଲେ ଡିଫରେନ୍ସଟା କ'ଣ, √3 ଖାଲି 3a କି 2 କଟିଯିବ, √3 3 କରିବା ପାଇଁ ମୋତେ √3 ଇଣ୍ଟୁ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ, 2 ଇଣ୍ଟୁ କାଟିବା ପାଇଁ 2 ଇଣ୍ଟୁ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ସୋ ଇଣ୍ଡାଇରେକ୍ଟଲି କହିପାରିବି, ଇଏ ତାହେଲେ ତା 2√3 ଟାଇମ୍, ଏପଟେ ବି ତାହେଲେ ମୁଁ 2√3 ଟାଇମ୍ ଇଣ୍ଟୁ କରିଦେବି, 4 2 8 √3 √3। ଆନ୍ସର୍ ବି କେତେ 24। ସୋ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଅପସନ୍ ଇଜ୍ ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ଏଇଟା ନା ଅଭ୍ୟାସ ରଖିଲେ ଆମେ ଏଇଟା ଭରବାଲି ବି କରିପାରିବା, ଏଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମକୁ ସବୁବେଳେ ଟାଇମ୍ ସେଭିଂ କରେ। ସବୁବେଳେ ଚେଷ୍ଟା କରନ୍ତୁ, ୟୁ ମଷ୍ଟ ବି ୟୁନିକ୍ ଫ୍ରମ୍ ଦ ଅଦର ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ସୋ ଦେଟ୍ ୟୁ ୱିଲ୍ ବି ସିଲେକ୍ଟେଡ଼। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ ନମ୍ବରକୁ ଯିବା। ଅନୁ ଫିକ୍ସେଜ୍ ଦ ସେଲିଂ ପ୍ରାଇସ୍ ଅଫ୍ ଏନ୍ ଆର୍ଟିକଲ୍ 25% ଏବୋଭ୍ ଦ କଷ୍ଟ ଅଫ୍ ପ୍ରଡକ୍ସନ୍, 25% ଉପରେ ତାମାନେ ବଢ଼େଇକି ବିକୁଥିଲା। ସପୋଜ୍ ତା'ର କଷ୍ଟ ଅଫ୍ ପ୍ରଡକ୍ସନ୍ 100 ଥିଲା, ବହୁତ ଇଜି 100 ନେଇଯିବା, ସମସ୍ତେ ବୁଝିପାରିବେ, 125 ବିକୁଥିଲା। କଷ୍ଟ ଅଫ୍ ପ୍ରଡକ୍ସନ୍ ଗୋଚ ଅଫ୍ ବାଇ 20%, 20% ମାନେ 120%, 120 ତାହେଲେ ଏବେ କିଣିବ, 10% ସେଲିଂ ପ୍ରାଇସ୍କୁ ବଢ଼େଇଦେବ ମାନେ 12.5 ବଢ଼େଇଦେବ, ବିକିବ କେତେ 137.5। ତେବେ କେତେରେ ତାହେଲେ ସେ କେତେ ଟଙ୍କା ପ୍ରଫିଟ୍ ପାଇବ ଏବେ, ନା 17.5 ପରସେଣ୍ଟେଜ୍ ହିସାବରେ କେତେ ପରସେଣ୍ଟ ପ୍ରଫିଟ୍ କହିଛି, 17.5/120 ଇଣ୍ଟୁ କେତେ କରିବ 100, 00 କ୍ୟାନସେଲ୍, ଉପରଟା କେତେ ହେଇଯିବ 175/12, 12 ଏଇଟା 5 12 44 7 12 ଛ 12 5. something 14.5 something ହେଇଯିବ, 12 12 5 48 7 14.5 something ରାଉଣ୍ଡ ଅଫ୍ କରିଗଲା। ସୋ 14.6 ୱିଲ୍ ବି ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ ନମ୍ବରକୁ ଯିବା। ଦ ଏଭରେଜ୍ ଅଫ୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ 4 ନମ୍ବର ଇଜ୍ 3 times ଦ ଫିଫ୍ଥ ନମ୍ବର, ଦେଖନ୍ତୁ ଲାଷ୍ଟ ସେଠି ବି ଏମିତି ଗୋଟେ ନମ୍ବର ଆସିଥିଲା, ଏଭରେଜ୍ ଅଫ୍ 4 ନମ୍ବର ଏ ବି ସି ଡି, ଏଇ 4 ନମ୍ବର ଏଭରେଜ୍ଟା ଏଇ ତା'ର କେତେ ଗୁଣ, 3 ଗୁଣ, ତା'ମାନେ ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ପ୍ଲସ୍ ସି ପ୍ଲସ୍ ଟି ଏଇଟା ନିଜେ କରିପାରିବେ, 4 = 3। ତ ଏଥିରୁ ଦେଖିଲେ ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ପ୍ଲସ୍ ସି ପ୍ଲସ୍ ଡିଟା କେତେ ହେବ, ଏଇଟା 12 ହେଇଯିବ। ଯଦି ମିଶାଇଦେବି ସବୁଯାକ ନମ୍ବର କେତେ ହେବ ନା 13, 13 ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 13 ଇଟା କ'ଣ ସମ୍ଟା, ତ 5 ଯାକ ନମ୍ବର ଏଭରେଜ୍ ଯଦି ଏତିକି ହେଲା, 5 ନମ୍ବର ସମ୍ କେତେ ହେବ 85.8, ସରି ସମ୍ଟା କେତେ ହେବ 85.8 × 5 ହେବ। ତ ଇଟା ମୋତେ ମାଗିଥିଲା, 13 କାଟିଲେ ଜଣାପଡ଼ୁଛି ଏଇଟା, ଯେ 13 6 78 66, 5 6 30, ସେଇଟା 5 6 30.3, ଦେଟ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ 33 ୱିଲ୍ ବି ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ସୋ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଅପସନ୍ ଇଜ୍ ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ ନମ୍ବରକୁ ଯିବା। 2 ବୋଟଲ୍ସ ଅଫ୍ ଦ ସେମ୍ କାପାସିଟି ଆର୍ 35% ଆଣ୍ଡ 33.1 33 ଫୁଲ୍ 1/3% ଅରେଞ୍ଜ ଜୁସ୍, ଅରେଞ୍ଜ ଅଛି ଗୋଟେ ଥିରେ 35%, ଗୋଟେ ଥିରେ 33.33%, ବୋଧର କାପାସିଟି ସମାନ, ବାକି ଯାହା ପାର୍ଟ ଅଛି ସେଥିରେ ଆମେ କ'ଣ କହିଛେ କୋଶ୍ଚିନ୍, ଆପଲ୍ ଜୁସ୍ ଆମେ ଭରି ଦେଇଛେ, ତାହେଲେ ଆପଲ୍ ଜୁସ୍ର ପରସେଣ୍ଟେଜ୍ କେତେ, ବହୁତ ଇଜି କୋଶ୍ଚିନ୍, 2 ଯାହାର ହେଇଥିଲେ ସମାନ ଥିଲା, 2 ଆପଲ୍ ମିଶାଇକି ଆମେ ଦୁଇ ଭାଗ କରିଦେବା, ଏଥିରେ 35% କ'ଣ ଥିଲା ଅରେଞ୍ଜ, ଆପଲ୍ ତାହେଲେ କେତେ ହେବ 65, ଏଥିରେ 33.33 ଥିଲା, ତାହେଲେ 66.66 କ'ଣ ହେବ
एपुल हम बाय आम टू करदे टू कले पैंसठ बै दुटा मिसेबार दरकार नहीं पैंसठ बै दु के दिस इज 32.5 यदा दुई भाग कले के 33.33 ए दुटा मिसई दिंतु मिसले के 8 3 हम एटा 36 65.83 को अप्सन अच्छे ना गोटे ही अप्सन अच्छे सो थ्री विल बी द राइट आंसर ओके नेक्स्ट नंबर जीव एटा गोटे एलजेब्रार गोटे क्वेश्चन एटी आम भैल्यू पुट कर पार्बानी जो मैंने भैल्यू पुट करेंगे आंसर रंग आस बिकज मु बतेबी एलजेब्रा पढ़ेला भैल्यू पुटिंग कनसेप्ट कौन ना जितेटा भेरिएबुल सरी जितेटा इक्वेसन थी ताकि भेरिएबुल अधिक थी कथा बाकी ये तो दुईटा भेरिएबुल एक्स वाई अच्छी दुईटा इक्वेसन अच्छी तमें भैल्यू तो फिक्स अच्छी तो यह क्वेश्चन को सल्व करा के होल स्क्वायर करदे तो होल स्क्वायर करवा केमी ना गोटे पटे तीन टा संख्या रखिक केवे भी होल स्क्वायर करवानी एपट को सिफ्ट करा पड़ो एबे स्क्वायर कले ये एक्स फोर प्लस वाई फोर प्लस केते हिजबो ताले 2x² वाई स्क्वायर एपटे होल स्क्वायर कले केते हो जे 49 एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर माइनस दुई चौके 214 एक्स वाई हेबो बाकी एक्स फोर वाई फोर प्लस एक्स स्क्वायर भैल्यू एक्स फोर वाई फोर प्लस एक्स स्क्वायर भैल्यू के 21 ताले 21 पुट कले गोटे एक्स स्क्वायर बढ़ी जब एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर इक्वल टू के 49 प्लस एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर माइनस 14 एक्स वाई एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर कैनसल सो दिस इज इक्वाल टू 14 एक्स वाई इक्वाल टू 49 माइनस 21 दिस इज 28 सो एक्स वाई इक्वाल टू के 2 एवं जोटा मागे बाहर करवा 1 बाय एक्स स्क्वायर प्लस 1 बाय वाई स्क्वायर इक्वाल टू एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बाय एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर कौटू पाइबा ये सेकेंड इक्वेसन देखो डेरी मुझे रेड कलर जो मार्क करूँ एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर के 7 माइनस एक्स वाई एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायरटा के एक्स वाई होल स्क्वायर एक्स वाई दुई पुट करदे ये 7 माइनस 2 5 हे ये दुईर स्क्वायर के 4 सो 5 बाय 4 विल बी द राइट आंसर ओके नेक्स्ट नंबर को जीवा व्हेन 200 इज डिवाइडेड बाय पॉजिटिव इंटीजर है द रिमाइंडर इज हाउ मेनी वैल्यू ऑफ एक्स आर देयर एटा गोटे बहुत इंपोर्टेंट जिनस मुझे खाली गोटे कनसेप्ट आपको कही रखुच देखो जितने आम गोटे संख्यार फैक्टर्स मैंने बाहर करेंगे आपको पचारि कितने 20 रतटा फैक्टर अच्छी कतटा गुणनीय हम आम टोटाल पूरा 20 जाए ट्राए करवा दरकार नहीं के ट्राए करवा 20 रु लेस परफेक्ट स्क्वायर जीए थी जीए भी था किए अच्छे ये 16 अच्छे तो आमको 16 रूट ओवर जाए ट्राए करार 16 रूट ओवर के तो 4 जाए तार फैक्टर बाहर करूँ 1 गोटे तार फैक्टर हे 2 गोटे हे 4 गोटे आबनी तो बाकी अदा तो अपोजिट साइड थे कमी एक को इंटू कले 20 20 20 निजे गोटे फैक्टर दुई को केतरे इंटू कले 20 हे 10 ताले 10 गोटे फैक्टर 4 को केतरे इंटू कले 5 सो 20 टोटाल केतरे आबे फैक्टर बाहरी गले ना टोटाल 6टा फैक्टर बाहरी गले एठी भी हमको तो सेया ही करिवार छे 200 को जदी हम गोटे पॉजिटिव इंटीजर रे डिवाइड करिवा 200 डिवाइडेड बाय एक्स करिवा सो रिमाइंडर विल बी केते 8 भाई रिमाइंडर जदी 8 हे त माने 192 को ताले कंप्लीट डिवाइड करि परिबा को तो मोर एबे टारगेट कोन 192 रो फास्ट मु फैक्टर एबे फास्ट बाहर करिवि 192 फैक्टर बाहर कला देखी रिमाइंडर 8 रोज मैंने सबूक फैक्टर तेल 8 रु बड़ हेल्कि आंसर हे 8 रु जोटा छोटो छोटो थी सब जाक माइनस करवा एवं 192 फैक्टर के ट्राए करवा ना यार लिस्ट नंबर जी थी यार तले जे संख्या थी तार परफेक्ट स्क्वायर रूट ओवर यू जस्ट लेस देन ना के 14 स्क्वायर तो 196 बड़ हम तेल 13 स्क्वायर जी ट्राए करवा तो 13 स्क्वायर 169 एटा रूट ओवर के 13 तो 13 जे मुझे 192 फैक्टर किए हो फास्ट चेक करदेवि सो 192 जाए 13 सरी 13 जाए 192 फैक्टर 1 गोटे हे 2 गोटे हे 9 2 11 12 होता 3 भी हे 4 भी हे 5 हेनी 6 हे 7 हे कि ना हेनी 8 2 16 3 8 हे 9 2 11 12 9 हेनी 10 हेबनी 11 हेनी 12 हो तो येगला आम 13 रु एपटे ट्राए कले बाकी सब अपोजिट साइड थी कमी 1 जदि है एक को कतरे इंटू गले 192 192 2 को कतरे इंटू गले 192 96 3 को कतरे 64 4 को कतरे 48 इंटू कले कि 6 के 36 18 32 8 2 16 24 कले कि 12 को कतरे कले कि 12 के 12 7 12 16 तो रिमाइंडर मत 8 दरकार रिमाइंडर जदि 8 दरकार कौन हवा कथा सबूक डिजर 8 रु बड़ हवा कथा तो ये संख्या तेल कटिगला तो केतटा एगला गणी देवा ना टोटाल 1 2 3 4 5 6 7 8 सो 8 इज द राइट आंसर ओके नेक्स्ट लास्ट नंबर को जीवा एक्स स्क्वायर प्लस 3x प्लस 1 इक्वल टू 0 एटा समस्ते जानते किसी करार दरकार नहीं खाली नॉर्मल डायरेक्ट फॉर्मूला लगे करदे दी साइड को एक्स एक्स डिवाइड करदे
एक्स प्लस वन बाय एक्स इक्वाल टू थ्री एक्स एपटू आसे के माइनस थ्री एक्स सो दिस विल बी माइनस थ्री। फास्ट आम कौन करवा क्यू बाहर करवा एक्स क्यू प्लस वन बाय एक्स क्यू के के क्यू माइनस थ्री के क्यू माइनस थ्री इंटू माइनस थ्री थ्री के एटा माइनस सतैश एटा प्लस न दिस इज माइनस अठर एवं पुणी स्क्वायर करदेवार अच्छे स्क्वायर गले एक्स सिक्स प्लस वन बाय एक्स सिक्स बाहर माइनस अठर होल स्क्वायर माइनस टू तीन सौ चौबीस माइनस दुई के हम तीन सौ बैस थ्री हंड्रेड ट्वेंटी टू इज द राइट आंसर। ओके आपको खाली सब गोटे जिनस दरकार फास्ट तो सिलेबस कम्प्लीट करवा जोड़ा कनसेप्ट क्लीयर हाँ तापर टी स्पीड बढ़ेगा बिकज स्टेप आमको हटेवा पड़ो तो गोटे जिनस देखा एक्चुअली कौन एटा कैलकुलेटिव लेंथी थी जदि लास्ट सेट को कंपेयर करिया फास्ट ट्रिप जोटा थिला तीन तारिखर ता कंपेयर रे टिके केवल कम थिला लेंदी थिला बट नॉट एक्चुअली कैलकुलेटिव कैलकुलेटिव कौन सी जगह भी कहीं मत फिल हेलानी नॉर्मल खाली लेंदी थिला बिकॉज़ क्वेश्चन बुझाटा जमीक ए नंबर गोटे कहीपर ए जो फैक्टर वाला क्वेश्चन कहींपर एटा गोटे लेंदी क्वेश्चन थिला आउ गोटे देखा कौटा वर्क एंड टाइम जो गोटे क्वेश्चन जोटा सॉल्व कले वर्क एंड टाइम क्वेश्चन जो सॉल्व कले आम जोटा कौन होता ना तीन जन जाकर एफिशिएंसी बाहर करूँ एफिशिएंसी बाहर कला पुणी क्वेश्चन कहे ना किसी दिन कम करी तापर पुणी काम एक्चुअली छाड़ी गले बाकी काम को किए कर तो यही जो क्वेश्चन जो दी तीन टा थी ये दी तीन टा क्वेश्चन ही आमको एक्चुअली टी लेंदी लगे ना भितर आज किसी भी नाला आ गए सर्किल कनसेप्ट जो लगे ये कनसेप्टा यहाँ भी आमको जानवाक ये दी तीन टा क्वेश्चन छाड़ी किसी भी कैलकुलेट ना बाकी लास्ट क्वेश्चन हिसाब से यार वेटा एक्चुअली बेसी थी तो आपको नेक्स्ट सेट मैंने देखा यार लेंदी अच्छे कि यही सेट ही एक्चुअली सबूत लेंदी कैलकुलेट रही है। ओके आपण समस्त गोटे रिक्वेस्ट रहा आपण मैंने दयाकोरी आहरी समस्त सेयार करूँ जे निजे सब्सक्राइबर करूँ आहरी आमको मोटिवेशन मिल। ओके थैंक यू नेक्स्ट पुणी आसवा मिक्सचर एलिगेशन नेक्स्ट सीरीज आउ ये सेट्र नेक्स्ट सीरीज नहीं आसिकी।